हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल पे स्वागत है। और आज मैं बनाने वाली हूँ ब्लैक टी। क्योंकि सर्दियाँ आ गई हैं और सर्दियों में हमें सर्दी जुकाम खांसी हो ही जाता है। तो हम एक टाइम की चाय दूध वाली स्किप करके हम ये ब्लैक टी ले सकते हैं, जिससे सर्दी जुकाम में बहुत रिलीफ मिलता है। जैसे गले में दर्द हो जाता है उस समय इसको में बहुत रिलीफ मिलता है। ज़रूर ट्राई कीजिए। इसके लिए देखिए सामग्री हमारे पास रखी है, जैसे लौंग, काली मिर्च, थोड़ी सी हल्दी। हल्दी पता ही है आपको कि कितने मेडिसिन का वर्क करती है। तो अब पानी रख लेंगे, अजवाइन डाल लेंगे उसमें। जब पानी खूब पकने लगेगा, इस सबको कूट के हम सारी चीज़ों को उसमें डाल देंगे। जब पानी खूब उबलने लगेगा तब थोड़ी सी चाय पत्ती ऐड करेंगे इसमें। आप चाहे तो इसको बिना चाय पत्ती के भी छान के ले सकते हैं, लेकिन बहुत से लोगों को चाय की हैबिट होती है तो उसमें चाय पत्ती डाल दीजिए। और थोड़ी देर जब ये थोड़ा पक जाए तो इसमें थोड़ी सी चीनी डाल देंगे। अगर आपको चीनी स्किप करना है, चीनी स्किप करके गुड़ डाल दीजिए। गुड़ भी नहीं खाने का मन है तो उसमें हनी डाल के भी पी सकते हैं। अगर इसको और टेस्टी बनाना है, इसमें लेमन डाल सकते हैं, काला नमक डाल सकते हैं, जिससे इसका टेस्ट बढ़ जाएगा। पर काम यही करती है। आप टेस्ट बढ़ाने के लिए तो इसमें कुछ भी डाल सकती हैं, लेकिन काम यही करती है। नाइट में ले सकते हैं आप। देखिए चाय हमारी रेडी हो गई, ब्लैक टी, और अच्छी भी लगती है। तो प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं ऐसी इजी रेसिपीज़ आपको ला के देती रहूँगी। बिना लाइक किए मत जाइए। थैंक यू फ्रेंड्स।